हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। सभी कैसे हैं? आई होप सबके अच्छे हैं और मैं भी एकदम से बिंदास हूँ। तो गाइज, आज का जो वीडियो है वो भी आप लोगों को थंबनेल देख के पता चल गया होगा। और इस वीडियो पे आप लोग बहुत प्यार देते हो, तो मैंने सोचा कि क्यों ना ये वीडियो फिर से बनाया जाए और आप लोग ऐसे ही मुझे सपोर्ट करते रहो। ठीक है, तो चलो ज़्यादा बकबक ना करते हो, वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो को एंड तक देखने का रिक्वेस्ट है। तो चलिए, वीडियो अगर एंड तक नहीं देखोगे तो आप लोगों को समझ में कैसे आएगा और आप लोग एंजॉय कैसे करोगे। तो चलो वीडियो लास्ट तक देखो और हम अभी वीडियो स्टार्ट करते हैं। यार, खांसते खांसते मैं मतलब ऐसा होता है ना, मैं पहले ऐसे ही खांसी का वीडियो करती थी। फिर अब की बार हमारा ना सचमुच का रियल का खांसी हो रहा है। तो गाइस, जब खांसी शुरू होता है ना तो खांसी मतलब थामने का नाम नहीं लेता है, ऐसा होता है। आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है? आप लोग भी कमेंट करके बताइएगा ज़रूर मुझे। तो खांसी और मतलब हम इस चैलेंज को करते हैं ना तो हमें ना बहुत मज़ा आता है। हम बहुत इंजॉय करते हैं। और आप लोग जो लोग देखते हो वीडियो, आप लोग पता नहीं कितना इंजॉय करते हो, पर मैं तो बहुत बहुत इंजॉय करती हूँ। तो गाइस, खांसी का वीडियो ज़्यादा कंटिन्यू नहीं करेंगे हम। तो काफ़ी टाइम तक हो गया मेरा खांसी। और और अब हम वीडियो को मतलब एंड करेंगे। तो गाइस, आप लोग फिर से मुझे इस वीडियो के नीचे कमेंट कीजिएगा कि आप लोगों को कौन सा मतलब जो है चैलेंजिंग देखना है। चैलेंज आप लोग मुझे दो, रिक्वेस्ट पे लिखो कमेंट पे। तो मैं ऑब्वियसली वो पूरा करने का कोशिश करूँगी। वो कमेंट मतलब कमेंट देख के आप लोगों का जो रिक्वेस्ट है उसको पूरा करने की कोशिश करूँगी। ठीक है, तो गाइस चलिए, आज का छोटा सा वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं कल कोई नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय।